नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि डेस्कटॉप सीपीयू में कैसे ग्राफिक्स कार्ड इंस्टॉल किया जाता है। तो यहाँ पे देखिए गीगाबाइट का मदरबोर्ड 310 यहाँ पे लगा हुआ है। तो हम ग्राफिक्स कार्ड इंस्टॉल करेंगे। जैसे कि आप लोगों को पता है ग्राफिक्स कार्ड का स्लॉट यहाँ पे दिख रहा है। तो मेरे पास है आसूस कंपनी का रेडियन RX 550 4GB DDR5 ग्राफिक्स कार्ड। तो इसको अनबॉक्सिंग करेंगे और यहाँ पे इंस्टॉल करके पूरा लाइव प्रूफ करके दिखाएंगे। तो मॉनिटर भी हम लोगों के पास अवेलेबल है। तो कैसे आपको इंस्टॉल करना है, और जैसे कि मदरबोर्ड में VGA पोर्ट हम लोगों को मिलता है, तो कहाँ पे आपको VGA पोर्ट लगाना है, सब कुछ इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए अनबॉक्सिंग करेंगे एट फर्स्ट। तो आप लोगों को यहाँ पे अनबॉक्सिंग से मदद से आपको नॉलेज हो जाएगा कि बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे ग्राफिक्स कार्ड है, और इस बॉक्स के अंदर देखिए यहाँ पे एक मैनुअल बुक यहाँ पे हम लोगों को मिलता है। मैनुअल बुक है, और देखिए CD वगैरह कुछ भी नहीं है। तो अभी इसको खोल के दिखा देते हैं आपको। देखिए एक ज़बरदस्त एक मास्टर कूलर फैन यहाँ पे दिया गया है हीट सिंक के साथ, ताकि जितना भी गर्म हो कार्ड ठीक तरीके से आप लोगों को परफॉर्मेंस मिल सके। तो देखिए यहाँ पे आपको ऐसे बिठा देना है। तो कैसे आपको इंस्टॉल करना है, यहाँ पे आपको देखिए इस गैप के अंदर आपको फंसा देना है, और यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको स्क्रू लगा देना है। तो हम यहाँ पे एक स्क्रू लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे हिलेगा नहीं। जब भी आपको अनइंस्टॉल करना है, इसको निकालना है, तो इसको आपको अनलॉक करके आपको निकालना पड़ेगा। तो इंस्टॉल करने के बाद आपको जो डिस्प्ले केबल है वो यहाँ पे आपको लगा देना है। आपके मॉनिटर के हिसाब से आपको केबल मिल जाएगा, यहाँ पे लगा दीजिए। आपका डिस्प्ले जो है काम करना चालू हो जाएगा। और मदरबोर्ड में ग्राफिक्स लगने के बाद ऑटोमेटिकली आपको डिस्प्ले ड्राइवर वहाँ पे मिल जाएगा। अगर ये वाला एक्टिव ग्राफिक्स कार्ड अगर एक्टिव नहीं होगा तो आपका डिस्प्ले आएगा नहीं। तो आपको इंस्टॉलेशन करना पड़ेगा उस सिचुएशन में। तो इसके लिए आपको आसूस का जो वेबसाइट है, आसूस वेबसाइट में विज़िट कीजिएगा। अगर डिस्प्ले आता नहीं है आपके पास, अगर विंडोज़ 10 चल रहा है, तो ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करके इंस्टॉल हो जाएगा। अगर लोअर वर्जन आपके सीपीयू में इंस्टॉल है, विंडोज़ 7 या XP इंस्टॉल है, तो उस सिचुएशन में आपको ड्राइवर डाउनलोड करके आपको पहले ड्राइवर को इंस्टॉल करना है। उसके बाद ही जाके
ग्राफिक्स कार्ड को लगाना है, क्योंकि ग्राफिक्स कार्ड लगाने के बाद आपका जो प्राइमरी VGA केबल है वो इनएक्टिव हो जाता है, तो ये वाला एक्टिव हो जाएगा, तो इसमें आपको ग्राफिक्स नहीं मिलेगा। आपको अगर ग्राफिक्स चाहिए तो आपको ग्राफिक्स कार्ड को फिर से खोलना पड़ेगा, तब जाके आपका जो प्राइमरी VGA है, प्राइमरी डिस्प्ले केबल का पोर्ट जो है वो एक्टिव होगा। तो इतना ही था इन्फॉर्मेशन, और कुछ जानना है इसके बारे में, ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो कमेंट सेक्शन में लिखिए क्या जानना चाहते हैं, उसके ऊपर मैं आप लोगों को जानकारी दे दूंगा, और हो सके तो उसके ऊपर एक वीडियो भी बना देंगे। तो चलिए, वीडियो अगर अच्छा लगे तो जरूर एक लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, और चैनल पर अगर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए, आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।